Vale la pena también.
Babar este lado. हाँ व्यूवर्स, कैसा लगा आपको ये टूर? इस वक्त मैं पहाड़ों के अंदर जो है वो मैं ट्रेन के अंदर आया हूँ और आपको बहुत मज़ा आया होगा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। गुड बाय।